देखो दोस्तों कितना छोटा छोटा मच्छी, बहुत सारा। ये देखो उधर आटा डाल के रखे हैं, इसलिए वो आया सब खाने को। ये देखो सब खा रहे हैं। নিচে ছিল চিকটার কতটা উঁচু হয়ে গেল অনেক ऊपर का चले আসছে जल। ये देखो दोस्तों कितना सारा बच्चा आ गया मच्छी का। ये देखो बच्चे छोटा साइज मच्छी, नन्ना सा मुन्ना सा।